सलामकुम पाकिस्तान से मैं मुसलमान करता हूँ। तो कह रही हूँ कि भाई ये अपनी विट्स लेके हमारे पास इनका साइड मिरर का इशू है। साइड मिरर इनका जो है वो रिट्रैक्टेबल है और इस साइड का बटन के साथ हो रहा है और इस साइड का बटन नहीं कर रहा। वो आप चेक कर सकते हैं अगर वाला चेक है साइड का। तो उनकी मोटर ख़राब है, इनको ये मोटर डाल के देंगे और इनका भी जो है वो रिमोट के साथ रिट्रैक्ट नहीं होता। सिंपल है बिल्कुल। इनको जो है साइड में क्लोजर भी लगा के देंगे। इसको फाइनल करते हैं फिर आपको इसको चेक करता है। बस गाड़ी फाइनल हो चुकी है और हमने इनके साइड में रिफ्लेक्टेबल कर दी ये आप चेक कर सकते हैं। रिमोट से लॉक अनलॉक करेंगे तो ये ओपन क्लोज होंगे और साथ जो है इनको उसका साइड में लेफ्ट साइड का वो सही कर दी तो आप चेक कर सकते हैं। स्पीड वगैरह भी जेन्युइन मोटर हमने डाल दी है, इसकी स्पीड वगैरह भी बिल्कुल बेहतरीन होगी। अगर आपकी गाड़ी में फॉरवर्ड और पावर स्टीयरिंग साइड मिरर का मसला है, पाकिस्तान विजिट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।